तो यही सोच रहे हो? यही सोच रहे हो? आओ हमारे कई भाइयों को अपने कैमरे को लेके स्टैंड करने के लिए जा रहे हैं और हम आप कैंपर को लेके स्टैंड करने के लिए जा रहे हैं। दीपू भाई ट्रैक्टर चला रहे हैं। दीपू भाई आज पहली बार स्टैंड करेंगे। ऐसा लग रहा है, लेकिन मट्टी गीली होने की वजह से पूरे तरीके से स्टैंड नहीं हो पा रहा है। बट बहुत ज़्यादा मट्टी गीली है क्योंकि बारिश अभी बंद हुई थी, लेकिन फिर हमने बहुत दिनों से वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थी। हमने कही चलो आज एक वीडियो तो बना ही दो सभी भाइयों के लिए, तो एक वीडियो बनाना शुरू कर दिया है। लेकिन ट्रैक्टर स्टैंड नहीं रह पा रहा है क्योंकि मट्टी गीली है, तो टायर स्लिप मार रहे हैं। ये तो आगे क्या होता है कर रहे हैं, अगर होते हैं तो ठीक है, नहीं तो अगली वीडियो में आपको पूरी वीडियो स्टैंड करते हुए दिखाएंगे। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।